जाहिर है कंसर्न उसको। देखिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो एडवाइजरी जारी की थी उस सेम एडवाइजरी हमने भी जारी कर दी है, बिकॉज गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसके ऊपर देख रही है, संज्ञान ले रही है। और हमने 6 महीने में कोई भी उसका कंपनी को उसका कोई टेंडर उसमें नहीं हुआ है। हमने अपने हॉस्पिटलों में, प्राइवेट में, खासकर ड्रग केमिस्ट शॉपों पे भी इंस्ट्रक्शन दे दिए, दिलवाया है कि ये दवाई ना लिखी जाए ना बेची जाए।